पास Realme 15 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप कॉल नॉइज़ प्रॉब्लम कैसे फ़िक्स कर सकते हैं। बैकग्राउंड में अगर आपके बहुत ज़्यादा नॉइज़ आती है इनकमिंग कॉल पे तो यहाँ पे एकदम क्लियर एंड क्रिस्टल वॉइस के लिए आपको जाना है डायलर पे। सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करेंगे। नॉइज़ रिडक्शन मीन्स अगर बंद है आपका तो आप इसे ऑन कर लेंगे। तो जो भी बैकग्राउंड में नॉइज़ है ना, चाहे वो कहीं पे कुछ खाना बन रहा है या गली में कुछ हो रहा है, तो वो बहुत एकदम माइनर सा ना के बराबर साउंड आता है। सिर्फ़ आपकी वॉइस जाती है क्लियर एंड क्रिस्टल, आपको भी क्लियर सुनाई देता है। तो ये तो डिपेंड करता है कि सामने वाले के फ़ोन में ये ऑन है कि नहीं, तो उसका ऑडियो क्लियर जाता है। इसके बाद आपको बैक कर लेना है। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।